भाई क्या डेंजर है यार झरना यार। अबे भाई भाई गुच्छू पानी से भी ना डेंजर इलाका है भाई, डेंजर इलाका, खतरनाक। पानी कुछ भी नहीं है इसके आगे भाई, चेक करो यार। ये भी ऑटोमेटिक है। ये भाई इसको मिली है यहाँ पे रहे भाई, इसको भी देखो, गन मिली है, गन। जान आगे नहीं जा सकते यार, कोई जानवर होगा तब। जानवर भाई, चल वापस अब यार, बारिश भी हो रही है। ये तो चलता ही जाएगा आगे। क्या अबे बोल कहाँ गई पूरी यार, वो वापस ही नहीं आई है बोल। आजा भाई ये है देहरादून का नया गुच्छू पानी। जल्दी फोकस करो भाई, सेम गुच्छू पानी की तरह है इधर भी यार, है ना? गुच्छू पानी की तरह है सेम। भाई देखो क्या है यार, जान आगे नहीं जा सकते यार, कोई जानवर होगा तब। जानवर भाई, चल वापस अब यार, बारिश भी हो रही है। ये तो चलता ही जाएगा आगे। क्या तो पानी भी इधर गहरा है ज़्यादा। भाई गाइस देखो क्या जंगल है यार। क्या करें, चले चलते थोड़ा आगे तक। चले। Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, yeah. no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality, is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub, or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. गाइस यहाँ पे ना थोड़ा हाथ है यार, इतने खतरनाक इलाका है यार। भाई देहरादून में ऐसा भी हो सकता था, मैंने सोचा भी नहीं था यार। भाई गुच्छू पानी से भी ना डेंजर इलाका है भाई, डेंजर इलाका, खतरनाक। पानी कुछ भी नहीं है इसके आगे भाई, चेक करो यार। ये भी ऑटोमेटिक है। ये भाई इसको मिली है यहाँ पे भाई, इसको भी देखो, गन मिली है, गन दिखाना। हाँ भाई, क्या खतरनाक इलाका है यार। मेरे पास भी थोड़ी देर गन। मेरे पास भी गन, मेरे पास भी गन।
हाय अबे भाई हाँ बना गलियारा सुनना ऐसे करके हाँ हाँ पर ये पर तो बोल रहा है वो हुआ दे अपना हमारे लिए मुझे भी रुक बस इतना काफ़ी है चल यार अब क्या वापस चलते हैं यार। चल भाई तो बस लास्ट चल भाई हम बह जाएंगे। क्या बस लास्ट ये इसका नहीं क्लिप बना करे मैं घर पे है ये तो घर पे ये तो ना क्लिप ऑन करते क्लिप ऑन ही है। ऑन ही है हाँ ओके लास्ट आ गया ओके बोल नहीं आ गया और क्लिप ऑन कर दियो सब खत्म है ये फ्रंट कैमरा हाँ यार ऑन कर दूँगा ओ भाई
कमेंट कर सकते हैं, कमेंट में लिख सकते हैं ये जगह कहाँ है, हम आपको प्रॉपर लोकेशन बताएंगे। तो गाइस चेक करो यार, झरना क्या मस्त है भाई, ये ऊपर से आ रहा है, ये गाइस ऊपर से आ रहा है। गाइस हम यहाँ पे दूसरे बार आ चुके हैं और यहाँ पे अभी तक कोई नहीं आया है, यहाँ पे इतना मज़ा आ रहा है ना। और चेक करो यार क्या लोकेशन है, इतनी डेंजर लोकेशन है यार। ऊपर देखो भाई साहब, ये ऊपर देखो क्या इधर यार झरना देखो यार, क्या मस्त झरना है यार, मतलब मज़ा आ गया यार। आज सारी गर्मी उतर गई यार हमारी, क्या कैसे लग रहा है भाई, एकदम मस्त गुजर गया यार, क्या मतलब यहाँ से जाने का मन ही नहीं कर रहा है। बता देंगे, आपका रिप्लाई जरूर करेंगे। अरे यार गाइस सपोर्ट के लिए ये चेक करो, ये चेक
झरना है ना, देखो सबसे नई लोकेशन है यार। तो गाइस आप एक बार जरूर विजिट करें, मतलब बहुत अच्छी एक यूनिक जगह है घूमने के लिए, बहुत अच्छी जगह है। ये बिल्कुल ऊपर का जो हिस्सा है बिल्कुल हाथ शेप का है, दिखा दूंगा ये देखो गाइस, ये अब देख लो बिल्कुल हाथ के शेप, पैदिल के शेप का। गाइस तो सपोर्ट करें यार, और आपके लिए नई नई वीडियो। तो गाइस आज बारिश हो चुकी है बहुत ज़्यादा, और हम लोग देखे थे बहुत भीगे हैं हम लोग, और यहाँ पे बहुत ही बारिश हो रही है और हम यहाँ से जाने वाले हैं। तो गाइस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट जरूर करें कि ये जगह कहाँ की है, हम आपको जरूर बताएंगे। और इसलिए जय हिंद, वंदे मातरम। Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? तो दोस्तों हमारी यह वीडियो कैसी लगी कमेंट लिखकर ज़रूर बताना, और हमारे इस चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और घंटी वाला आइकन ज़रूर दबाना।